नमस्कार दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं टेराबाइट गोल्ड USB 2.0 हार्ड ड्राइव एनक्लोजर का। और अगर आपको ये टेराबाइट का 16 मॉडल का अगर अनबॉक्सिंग देखना है तो इस लिंक पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको इसका साइज़ और डिटेल्स सब मिल जाएंगे। तो बिना वक्त गवाए ये टेराबाइट गोल्ड को आज अनबॉक्सिंग करते हैं। जैसे कि सेलर ने भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप इस पैकेट को खोलते समय इसका वीडियो रिकॉर्डिंग कीजिए। तो बिना वक्त गवाए इसको हम शुरू करते हैं। तो ये आ गया हमारा हार्ड ड्राइव एनक्लोजर जो कि है टेराबाइट गोल्ड। इसको अनबॉक्सिंग करते। पैकेट का हाल थोड़ा खस्ता है। और कुछ है नहीं पैकेट में। ये आ गया सिल्वर कलर में, देख सकते हैं आप। ये है टेराबाइट गोल्ड USB 2.0 और 2.5 इंच हार्ड ड्राइव के लिए एक परफेक्ट हार्ड ड्राइव केसिंग, जिसके अंदर एक ड्रॉअर टाइप का सिस्टम है। ये जो ड्रॉअर है, यहाँ पे आप अपना लैपटॉप का जो छोटा हार्ड ड्राइव होता है उसको आप इस पे ऐड करके ये ड्राइव के अंदर डाल सकते हैं। इसका इंस्टॉलेशन वीडियो भी आ जाएगा और इसमें कैसे इंस्टॉल करते हैं आप वो भी यहाँ पे लिंक पे जाके देख सकते हैं। इसके साथ क्या क्या मिलता है वो ज़रा देख लेंगे। बहुत ही छोटा सा 2 स्क्रू है, एक USB केबल मिला, ये है वो USB केबल। इसके साथ एक पाउच और एक छोटा सा 4-8 स्क्रू ड्राइवर। और जो इसका साइज डिटेल्स हैं वो है केबल का लेंथ है लगभग 30 सेंटीमीटर तक, देख सकते हैं। केबल का लंबाई 30 सेंटीमीटर तक है और हार्ड ड्राइव के लेंथ जो है वो 12 सेंटीमीटर का है और उसका विड्थ तो है 7.5 सेंटीमीटर और इसका अंदर से थिकनेस जो है उसका अंदर से 1 सेंटीमीटर का है और इसका ड्राइव का जो है ड्रॉअर का इनसाइड 7 सेंटीमीटर है और इसके लंबाई में टोटल साइज है इसका 11.5 सेंटीमीटर और हार्ड ड्राइव फिट होने के बाद आपके लिए जगह बचता है 9.5 सेंटीमीटर। तो इतना ही था इस हार्ड ड्राइव एनक्लोजर का अनबॉक्सिंग। आगे हम देखेंगे इसको इंस्टॉल कैसे करते हैं। हमारे वीडियो के साथ जुड़े रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। थैंक यू, हैव ए गुड डे।